अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आज आप लोग को एक ऐसी मस्जिद दिखाने वाला हूँ जिसमें सहाबी नमाज़ पढ़े हुए हैं। ये बहुत ही पुरानी मस्जिद है सऊदी अरबिया की, और यहाँ पे बहुत ही लोग आते हैं दूर दूर से। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। आप ज़रूर देखें और कैसा लगा ये वीडियो आप ज़रूर बताएं। और सबको अल्लाह ताला यहाँ पे नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और हमें सपोर्ट करिए, कमेंट करिए और कमेंट में बताइए कैसा लगा ये वीडियो। अल्लाह हाफ़िज़। अगले वीडियो में इंशाअल्लाह आपको किसी और मस्जिद को दिखाऊंगा। थैंक यू फॉर वाचिंग।